क्या आप अपनी लॉन्ड्री की प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए बेहतरीन इक्विपमेंट ढूंढ रहे हैं? आज हम लॉर्ड 7 kg फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन का रिव्यू करेंगे। ये स्मार्ट गैजेट शानदार डिजाइन, पावरफुल क्लीनिंग और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जो आपकी लाइफ आसान बनाएगा। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड फजी लॉजिक कंट्रोल। ये अप्लायंस एक बेहद कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ आता है, जिसे कम स्पेस में भी आसानी से इंस्टॉल किया जा सकता है। इसके शानदार फजी लॉजिक कंट्रोल और 8 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स कपड़ों की डीप क्लीनिंग सुनिश्चित करते हैं। ये बेहतरीन कॉम्बिनेशन आपके हैवी कपड़ों से लेकर डेलिकेट फैब्रिक्स तक सभी को शानदार वॉश परफॉर्मेंस देता है और ड्रम हाइजीन को भी मेंटेन रखता है। पावरफुल वॉशिंग एंड N9 एडिटिव्स। बेहतरीन ड्यूरेबिलिटी और लॉन्ग लाइफ के लिए इसका बॉडी पूरी तरह रस्ट फ्री मेटल से बना है। इसके अंदर N9 एडिटिव्स और एक्वा शावर रिंस का शानदार फीचर दिया गया है, जो 50 लीटर्स तक वाटर सेव करता है और 100% हाइजीनिक वॉश देता है। इसका पावरफुल वॉशिंग सिस्टम डिटर्जेंट को अच्छे से मिक्स करके कपड़ों के हर रेशे से जिद्दी गंदगी को बाहर निकाल देता है। स्मार्ट सेंसर्स एंड 7 kg कैपेसिटी। इस मशीन की 7 kg कैपेसिटी मीडियम साइज फैमिलीज के रेगुलर यूज के लिए एकदम आइडियल है, जिसमें आप एक ही बार में मैक्सिमम लॉन्ड्री वॉश कर सकते हैं। इसके प्रीमियम टॉफिन ग्लास लिड और स्मार्ट सेंसर्स बेहतरीन सेफ्टी और कन्वीनियंस प्रदान करते हैं। सबसे खास बात, इसकी जीरो फोर्स वॉश टेक्नोलॉजी लो वाटर प्रेशर में भी अनइंटरप्टेड और शानदार परफॉर्मेंस देती है। ऑटो रीस्टार्ट एंड 5 स्टार एफिशिएंसी। लगातार वॉशिंग के दौरान बिजली जाने की प्रॉब्लम से बचने के लिए इसमें ऑटो रीस्टार्ट फंक्शन मौजूद है, जो पावर वापस आने पर उसी साइकिल से काम शुरू करता है। इसके साथ ही इस इक्विपमेंट को शानदार 5 स्टार एनर्जी रेटिंग मिली है, जो इलेक्ट्रिसिटी और वाटर की मैक्सिमम सेविंग्स करता है। ये स्मार्ट एफिशिएंसी आपके मंथली बिल्स को कम रखने में बहुत मददगार है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।